अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नोमान और आप देख रहे हैं व्हाट मोबाइल रिव्यूज़। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं ऑनर 8S की अनबॉक्सिंग और इसकी जो प्राइस है पाकिस्तानी मार्केट में वो है 18,999 रुपीज़। और इस प्राइस टैग में आपको ऑनर 8S में जो इसके की स्पेक्स दिए गए हैं वो है, इसमें आपको मिलती है 32 GB बिल्ट इन स्टोरेज और इसमें आपको जो रैम दी गई है वो है 2 GB और इसमें आपको इसके डिस्प्ले में ड्यू ड्रॉप नॉच दी गई है और इसके साथ इसमें आपको इसकी बैक पे 13 मेगापिक्सल कैमरा दिया गया है और इसमें आपको 3 कार्ड स्लॉट दी गई, यानी कि आप 2 नैनो सिम कार्ड और एक माइक्रो एसडी कार्ड एट टाइम यूज़ कर सकते हैं। और हमारे पास जो ये फ़ोन है ये ब्लू कलर में है। और अनबॉक्सिंग की तरफ मूव करने से पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, उस पर क्लिक कर दें। साथ ही बेल आइकन होगा नोटिफिकेशन का, उसको भी टर्न ऑन कर लें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। और लेटेस्ट मोबाइल प्राइसेस, अपडेट्स, अलर्ट्स, रिव्यूज़ और न्यूज़ के लिए अभी प्ले स्टोर पर जाएं और हमारी व्हाट मोबाइल की ऐप को डाउनलोड करें और रहें अपडेट। सो गाइस, अब हम मूव करते हैं ऑनर 8S की अनबॉक्सिंग की तरफ और हम इसको क्विकली अनबॉक्स कर लेते हैं इसके बॉक्स को। और इनसाइड द बॉक्स हम देख लेते हैं इस बॉक्स के अंदर में क्या क्या कंटेंट मिलेगा। और ऑनर 8X आता है इनोवी टेक्नोलॉजीज़ की 1 ईयर वारंटी के साथ और इसकी बैक पे आपको ये वारंटी कार्ड दिया गया 1 ईयर, इसमें आपको वारंटी मिलती है इसकी इनोवी टेक्नोलॉजीज़ की। और आप इसको क्विकली अनबॉक्स कर लेते हैं इस बॉक्स को। दोस्तों, बॉक्स हमारा अनरैप हो चुका है और इनसाइड द बॉक्स हम देख लेते हैं कि ऑनर 8X के बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या कंटेंट मिलेगा। इनसाइड द बॉक्स सबसे ऊपर हमें मिल जाता है हमें हमारा स्मार्टफोन और ये आप देख सकते हैं ये ब्लू कलर में है। और इसकी तरफ हम बाद में आते हैं, पहले बॉक्स के हम बाकी कंटेंट देख लेते हैं। इसको साइड पर कर देते हैं और इसके नीचे हमें मिल जाता है ये बॉक्स का सेक्शन है और इस सेक्शन में हमें मिल जाता है इसके अंदर इसकी सिम इजेक्टर टूल है, इसकी सिम स्लॉट को ओपन करने के लिए। इसको अभी साइड पे कर देते हैं और इसके नीचे हमें मिल जाती है इसकी क्विक स्टार्ट गाइड, इसकी यूज़र मैनुअल बुक है ऑनर 8S की। और इसको भी साइड पे कर देते हैं और इसके नीचे हमें मिल जाता है इसका बैक कवर। और इसमें आपको जो ये बैक कवर दिया गया है हार्ड कोर है और इसमें आपको सिलिकॉन का बैक कवर नहीं दिया गया। और इसका भी साइड पे कर देते हैं। इसके नीचे हमें मिल जाता है हमें हमारा चार्जिंग एडेप्टर और इस पर आपको जो एम्पेयर रेटिंग दी गया है वो है 5 वोल्ट 1 एम्पेयर की। इसमें आपको नॉर्मल स्लो चार्जिंग मिलेगी। और इसको भी साइड पे कर देते हैं और इसके साथ हमें मिल जाता है इसकी USB माइक्रो डाटा केबल ऑनर 8S की। इसका भी साइड पे कर देते हैं और इसके साथ हमें मिल जाता है इसके हैंड फ्री ऑनर 8S के। व्यूवर्स, अब हम मूव करते हैं ऑनर 8S की तरफ और इसको इसकी रैपिंग से बाहर निकाल लेते हैं और बात कर लेते हैं ऑनर 8S के डिज़ाइन और इसकी बिल्ड क्वालिटी की। दोस्तों, ये है ऑनर 8S और आप इसका डिज़ाइन देख सकते हैं। इसकी बैक पे आपको मिलता है क्लासिक डुअल टेक्सचर बॉडी डिज़ाइन इसकी बैक पे। और इस पर बैक पे जो मटेरियल यूज़ किया वो प्लास्टिक यूज़ किया है, लेकिन इसमें आपको जो टेक्सचर दिया गया है काफ़ी मज़े का दिया गया है। और इस पर आपको 2 कलर का जो शेड दिया गया है, डार्क ब्लू और लाइट ब्लू का। और इसके बैक पे ही आपको इसका सिंगल कैमरा सेटअप दिया गया है 13 मेगापिक्सल का 1.8 अपर्चर के साथ। और उसके नीचे इसका LED फ्लैश दिया गया है और नीचे आप देख सकते हैं ऑनर की ब्रांडिंग हुई है। और इसकी बैक पे आपको इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया और इसमें आपको जैसे एक फेस अनलॉक का फीचर दिया गया है। और इसकी जो फ्रंट पैनल है उस पर आपको मिलता है इसका 5.7 इंच का HD+ डिस्प्ले। और इसके डिस्प्ले में आपको मिलती है ड्यू ड्रॉप नॉच और इसके नॉच के अंदर आपको मिलता है इसका 5 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा 2.2 अपर्चर के साथ। इसके ऊपर इसके 8 पीस हैं और इसके बॉटम आप देख सकते हैं ऑनर की ब्रांडिंग हुई है। और इसकी जो लेफ़्ट साइड है उस पर आपको मिलती है इसकी सिम स्लॉट, जिसमें आप 2 नैनो सिम कार्ड और एक माइक्रो SD कार्ड एट टाइम यूज़ कर सकते हैं। और इसकी जो राइट साइड है उस पर आपको मिलता है इसका पावर बटन, इसके ऊपर इसके वॉल्यूम रॉकर्स हैं और इसके बॉटम में आपको मिलती है इसकी USB माइक्रो पोर्ट, इसके साथ इसका लाउड स्पीकर गिल और इसके साथ इसका माइक है। और इसके टॉप पे आपको मिलता है इसका नॉइज़ कैंसिलेशन माइक और इसके साथ इसका 3.5 ऑडियो जैक दिया गया है। और अब हम इसको ऑनर 8S को क्विकली बूट कर लेते हैं। दोस्तों, फ़ोन हमारा बूट अप हो चुका है और अब बात कर लेते हैं ऑनर 8S के डिस्प्ले और इसके कुछ और मज़ीद स्पेक्स की। ऑनर 8S में आपको मिलता है इसका 5.7 इंच का IPS डिस्प्ले और इसके डिस्प्ले में आपको मिलती है
ड्यू ड्रॉप नॉच, और इसके नॉच के अंदर आपको मिलता है इसका 5 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा, और इसमें आपको जो रेजोल्यूशन दी गई है वो है HD+ यानी कि 720x1520, और इसमें आपको जो पिक्सल डेंसिटी दी गई है वो है 294 ppi की, और उसके डिस्प्ले में आपको जो स्क्रीन की एस्पेक्ट रेशो दी गई है वो है 19:9 की, और इसमें आपको जो स्क्रीन टू बॉडी रेशो दी गई है वो है 84%, और उसके डिस्प्ले में आपको जो बेजल्स हैं टॉप और साइड पर कम बेजल दिए गए, लेकिन बॉटम पे जो चिन है वो आपको थोड़ी ज़्यादा दी गई है। और इसके अलावा ये जो फ़ोन है Honor 8S में आपको जो चिपसेट दी गई है MediaTek 822 की चिपसेट दी गई है, जो कि 12 नैनोमीटर की चिपसेट है। उसके ऊपर आपको मिलता है इसका क्वाड कोर प्रोसेसर 2.0 गीगाहर्ट्ज़ के साथ, और इसमें आपको जो रैम दी गई है वह है 2 GB, और इसमें आपको जो बिल्ट स्टोरेज दी गई है वह है 32 GB। आप इस स्टोरेज को मज़ीद बढ़ा भी सकते हैं माइक्रो SD कार्ड स्लॉट के साथ। और इसके अलावा ये जो फ़ोन है इसमें आपको जो GPU दिया गया हुआ पावर VR का, और इसमें आपको जो बैटरी दी गई है वह है 3020 mAh की, आपको इजीली एक दिन का बैकअप दे देगी। और इसमें आपको जो एंड्रॉयड वर्जन दिया गया है Honor 8S में वो है लेटेस्ट एंड्रॉयड P, और इसमें आपको Huawei का अपना इमोशन UI भी लेटेस्ट दिया गया है, इमोशन UI 9। और सो गाइस ये थी Honor 8S की अनबॉक्सिंग की वीडियो, और इस वीडियो में इतना ही। दिस इज़ मी नोमान साइनिंग ऑफ फ्रॉम व्हाट मोबाइल रिव्यूज़। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।